नमस्कार मेरे सभी मैकेनिक भाइयों को। यदि किसी को भी यूरिया डोजर पंप को रिपेयर करने का एडवांस सिस्टम चाहिए जो अभी स्क्रीन पे दिख रहा है, जो बॉश, टेनेको और अन्य डोजर्स को भी रिपेयर कर सकता है, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे ज़रूर संपर्क कर लें। धन्यवाद। हेलो एवरीवन एंड वेलकम आज का हमारे इस वीडियो में। तो आज का हमारा वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो है और ये एक ऐसा टॉपिक है कि आप शायद इस टॉपिक को सुन करके या सोच करके कह रहे होंगे कि यार ऐसा भी हो सकता है क्या कि अल्टरनेटर की वजह से हमारे इंजेक्टर खराब हो जाए, हमारे पंप में खराबी आ जाए। तो ऐसा होता है, बिल्कुल होता है, लेकिन बहुत ही रेयर केसेस में होता है। और कुछ लोग जो वीडियो देख रहे हैं हो सकता है उनको ये प्रॉब्लम दिखी ना हो, और कुछ कईयों को प्रॉब्लम दिखी हो, सॉल्यूशन ना मिला हो, समझ में ना आया हो कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम क्या आती है कि बेसिकली गाड़ी में आ जाती है दिक्कत कि स्टार्ट लेट हो रही है या धुआं दे रही है, और जब उसका चेकअप होता है तो इंजेक्टर, कॉमन रेल और पंप में खराबी उनको मिलती है। फिर वो तीनों चीज़ें जो है पंप रिपेयर शॉप में, डीजल पंप रिपेयर शॉप में भेजी जाती हैं रिपेयर करने के लिए। वहाँ से रिपेयर होके आती हैं ये तीनों कंपोनेंट और गाड़ी में फिट किया जाता है। 100 किलोमीटर के अंदर अंदर ही दोबारा से कॉमन रेल प्रेशर सेंसर में दिक्कत आ जाती है, इंजेक्टर जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। इस तरीके की दिक्कत जो है रिपीटेडली आती रहती है, 3-4 बार आती है, हर बार यही काम होता है और बहुत जल्दी जल्दी ये सारे कंपोनेंट दोबारा से खराब हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है अल्टरनेटर की वजह से। कैसे होता है वो हम देखते हैं। तो इसे देखने के लिए आप ज़रा अपना ध्यान स्क्रीन पे दीजिए। तो यहाँ पे हमारे पास हमारा कॉमन रेल फ्यूल सिस्टम है, जिसमें हमारे पास हमारा हाई प्रेशर पंप है, हमारे पास कॉमन रेल है, कॉमन रेल प्रेशर सेंसर है, और ये रहा हमारा इंजेक्टर का सेट। तो एक बात हमको यहाँ पे बहुत ही क्लियर करनी है सबसे पहले कि इंजेक्टर जो हैं वो खराब किस किस कारण से होते हैं। इंजेक्टर नंबर 1 खराब होते हैं एयर ले जाने की वजह से। एयर ले जाने की वजह से का क्या मतलब है कि टंकी के जो तले में डीजल है वो ऊपर जाता है खिंच करके, क्योंकि डीजल खत्म हो रहा है, तले में जो डीजल बचा वो ऊपर गया। ऊपर कहाँ गया? मतलब टंकी में से हाई प्रेशर पंप पे गया, वहां से रेल में और वहां से इंजेक्टरों में गया। तो वो कचरा लेकर के जाता है, क्योंकि तले में जो है कचरा होता ही होता है 100%। तो मेन रीजन क्या है? पहला कि कचरे की वजह से खराब होते हैं। अब चाहे आपने सर्विस लेट कराई, उस वजह से कचरा गया, या आपने डीजल गलत डला लिया, डीजल डुप्लीकेट डला लिया, या क्या कहते हैं, आप साफ सफाई कराते ही नहीं है, जब बिल्कुल खड़ी हो जाती है तो ही कराते हैं, तो कचरे की वजह से वो खराब होते हैं। दूसरा रीजन जो है कि इंजेक्टर खराब होते हैं, खासकर बॉश के इंजेक्टर की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, बाकियों की बात नहीं कर रहे, बॉश की बात कर रहे हैं, और वो भी उन इंजेक्टर्स की बात कर रहे हैं जिनमें सिरामिक बॉल होती है। तो क्या है, सिरामिक बॉल जो हमारे पंप नोजल वाले भाई अभी देख रहे हैं वो बहुत अच्छे से रिलेट कर रहे होंगे मेरी बात को, कि स्विफ्ट टाइप की जो बॉल होती है, सिरामिक वाली बॉल होती है, वो सिरामिक मटेरियल बड़ा मजबूत होता है, वो खुद कभी डैमेज नहीं होगा, और जो सीट है जहां वो बैठता है उसे डैमेज कर देता है। तो कभी भी आप नहीं देखोगे कि सिरामिक की बॉल में कोई दिक्कत आई। वो हो सकता है चूर चूर हो जाए, लेकिन वैसे खराब नहीं होती, और चूर चूर भी वो तभी होती है जब फिट करने वाले की कोई गलती होती है। तो सिरामिक बॉल में कभी दिक्कत नहीं आती। इंजेक्टर की जहां मेन सीट होती है, जहां वो बैठती है, वो उसको खराब कर देती है। अब होता क्या है, किसी कारणवश, क्योंकि हमारा जो मैक्सिमम प्रेशर है वो होता है 1400 बार इस पूरे सिस्टम में। अब किसी कारणवश क्या हुआ कि वो प्रेशर बढ़ करके हो गया हमारा 1800 बार। तो 1800 बार पे सिरामिक की बॉल जब उछलेगी सीट पे, उसे हथौड़े की तरह उस पे बजेगी सीट के ऊपर, क्योंकि 1800 बार प्रेशर बहुत ज़्यादा हो गया। तो वहाँ पे वो सिरामिक की बॉल इतने प्रेशर पे जो है आपकी सीट को खराब कर देगी, जो इंजेक्टर के अंदर की सीट है। तो वो फिर इंजेक्टर यहाँ से वापसी देने लग जाते हैं। यहाँ पे ये जो आपको दिख रहे हैं वापसी का जो होल है, यहाँ से वापसी निकलने लग जाती है, तो वो इंजेक्टर खराब हो जाता है। अब हाई प्रेशर क्यों होता है ये समझना बहुत ज़रूरी है। हाई प्रेशर तब होगा जब हमारा, कमर्शियल व्हीकल की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो हाई प्रेशर तब होगा हमारा जब हमारा प्रेशर सेंसर खराब हो जाए।
प्रेशर सेंसर खराब हो जाए, या ये जो मीटरिंग यूनिट यहाँ लगा हुआ है, ये इस तरीके का जो मीटरिंग यूनिट होता है, इसके ऊपर जब सप्लाई नहीं जाती है, उल्टे तरीके के होते हैं कि सप्लाई नहीं गई तो दो तरीके के मीटरिंग यूनिट होते हैं कि जब सप्लाई जाती है करंट की, वोल्टेज की, तो हाई प्रेशर पंप डीजल देना चालू करता है, और एक होता है सप्लाई जाती है तो हाई प्रेशर पंप डीजल देना बंद कर देता है। तो जो उल्टे तरीके के होते हैं उसमें क्या होता है कि जब सप्लाई में दिक्कत आ जाती है, मीटरिंग यूनिट खराब हो जाता है या सप्लाई में दिक्कत आ जाती है, वोल्टेज की सप्लाई नहीं मिल पाती है, तो मैक्सिमम प्रेशर जाता है। मैक्सिमम प्रेशर कितना हो गया? 1800 बार। दूसरा रीजन हाई प्रेशर का क्या होता है कि हमारा जो प्रेशर सेंसर है, क्योंकि प्रेशर सेंसर और मीटरिंग यूनिट आपस में एक दूसरे से तालमेल बना के चलते हैं ECU के द्वारा। ठीक, प्रेशर सेंसर बताता है इतना प्रेशर है, तो एक्सेलरेटर पेडल सेंसर बताता है कि भैया इतना पेडल दबाए, तो मीटरिंग यूनिट को उसी हिसाब से वोल्टेज मिल जाते हैं कि प्रेशर इतना मेंटेन करना है। लेकिन जब यही खराब हो जाएगा, बताने वाला ही खराब हो जाएगा, तो क्या होगा कि यहाँ पे जो मीटरिंग यूनिट को वोल्टेज जा रहा है वो जाना बंद हो जाएगा। जब वो जाना बंद हो जाएगा तो प्रेशर जो है मैक्सिमम हो जाएगा, एकदम 1800 बार। उतने प्रेशर पे जो है इंजेक्टर हमारे खराब हो जाएंगे 100 किलोमीटर के अंदर अंदर। अब प्रेशर सेंसर कैसे खराब हो सकता है, या हमारा जो क्या कहते हैं मीटरिंग यूनिट है वो कैसे खराब हो सकता है? तो ये जो हमारा अल्टरनेटर लगा हुआ है, ये अल्टरनेटर बेसिकली पूरी गाड़ी स्टार्ट होने के बाद ये अल्टरनेटर ही सबको वोल्टेजेस प्रोवाइड करता है। बैटरी से वोल्टेज जाना बंद हो जाते हैं, तो कुछ कुछ जगह पे जाते हैं BS4 में, लेकिन मेन जो सप्लाई जाती है वो हमारी अल्टरनेटर से ही जाती है सबको, और जो हमारा ECU भी पावर अप होता है वो अल्टरनेटर की मदद से ही होता है। तो अब जब ये अल्टरनेटर सपोज कर लेते हैं 24 वोल्ट की गाड़ी है और 24 की जगह पे ये 29 वोल्ट निकाले, तो हमारा जो ECU है, ये ECU है, इसको ओवर सप्लाई मिलेगी, और हो सकता है ये भी आगे प्रेशर सेंसर को और मीटरिंग यूनिट को ओवर सप्लाई दे दे। हो क्या सकता है, यही होता है। तो उस समय क्या होगा कि हमारा प्रेशर सेंसर ओवर सप्लाई की मदद वजह से, क्योंकि 5 वोल्ट भी चलता है, तो ओवर सप्लाई आने से ये खराब हो जाएगा। ये खराब हो जाएगा तो प्रेशर मैक्सिमम हो जाएगा और हमारा मीटरिंग यूनिट भी खराब हो जाएगा। ये संभावना है। मीटरिंग यूनिट वैसे कम खराब होता है, लेकिन इस केस में मैंने खुद देखा है कि मीटरिंग यूनिट भी कुछ 10 में से एक आध बार खराब हो जाता है इसी रीज़न से। और अगर ये जो प्रॉब्लम है ये इसको रिप्लेस करके दूर करी जा रही है बार बार, प्रेशर सेंसर को और मीटरिंग यूनिट को रिप्लेस कर देते हैं, नया लगा देते हैं, तो ये बार बार खराब होंगे, क्योंकि हमारा जो बेसिक कारण है कि अल्टरनेटर ओवर चार्जिंग निकाल रहा है वो अभी भी मौजूद है। और इस वजह से बहुत बार तो ये भी देखा गया है कि ECU खुद भी जो है वो खराब हो जाता है, दूसरी गाड़ी का ECU लगा वो भी फूक जाता है। तो ये प्रॉब्लम जो है आती है। ये प्रॉब्लम क्यों आती है कि अल्टरनेटर के अंदर ये रेगुलेटर है, कटआउट है, ये वोल्टेज रेगुलेटर है। RPM जैसे जैसे अप होते हैं या डाउन होते हैं उसी हिसाब से ये जो है, जो वोल्टेज की सप्लाई जो जा रही है आगे की अल्टरनेटर से आगे, उसको जो है कंट्रोल करता है। तो वो जब खराब हो जाता है तो जो वोल्टेज सप्लाई 28 जाने चाहिए, 27-28 जाने चाहिए, वो बढ़ करके जब 30, 31, 32 ऐसे पहुंचने लगेंगे तो वो फिर खराबी होना चालू हो जाती है, और उसी माध्यम से जो है आगे हमारे पंप नोजल पे असर पड़ता है, और पंप नोजल कई बार जो है खराब होते हैं, कई बार रिपेयर किए जाते हैं। तो इस तरीके से जो है आप इस प्रॉब्लम को डायग्नोस कर सकते हो। अगर आपको ये प्रॉब्लम बार बार मिल रही है तो अल्टरनेटर के ऊपर अपनी नज़र जो है ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये भी एक रीज़न जो है, काफ़ी मेन रीज़न बिल्कुल है इस प्रॉब्लम का। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी, और अगली वीडियो में मिलते हैं फिर आपसे। थैंक यू।